Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Honorable Chief Minister Sayyid Murad Ali Shah Sahab, Mr. Mike Johnson Jones, Mr. Basir Shamsi, Mr. Noman Azhar, Brigadier Gul, Suhaib Shafiq, my friend Imran Sheikh, and all distinguished guests, Assalamu Alaikum. It is with the great pleasure and excitement that I stand before you today to mark a significant milestone in the transportation sector of Sindh. Today, we are here to inaugurate the automated fare collection system in the People's Bus Service, a wonderful step towards modernizing public transportation in our beloved province. The implementation of this state-of-the-art system reflects our unwavering commitment to enhancing the commuting experience for the people of Sindh. With the automated fare collection system, we are not just introducing a technological advancement, but also we are paving the way of more efficient, convenient, and seamless journey for every passenger who steps into People's Bus Service. This innovation not only seamless the payment process, but also ensure the transparency and accountability in fare collection. Moreover, the introduction of the automated fare collection system aligns with our broader vision of sustainable urban mobility. By promoting the use of public transportation and reducing reliance on private vehicles, we are taking proactive steps towards elevating traffic congestions, minimizing environmental pollution, and fostering a cleaner, greener future for generations to come. I would like to express my heartfelt gratitude to all individuals and organizations who contributed to making this day possible. Before I go for this project, I would like to say that this is not only the first card, which I think this is Pakistan's first automated fare collection system. Alhamdulillah, Transport Department, Government of Sindh, under the leadership of Chairman Bilawal Bhutto Zardari, President Asif Ali Zardari, and Honorable Chief Minister Sayyid Murad Ali Shah. There are many projects in Sindh which we have introduced in Sindh, and those are the first in Pakistan. If I'll talk about EV buses, these EV buses are, once again, Pakistan's first electric buses, which was introduced by Sindh government. And if I'll talk about pink buses, so Alhamdulillah, very proudly say that we are the only one in Pakistan who came up with this idea that we are going to introduce the buses for women only. So it is the idea to strengthen an empowerment for women. Aur jab humne ye shuru kiya pink bus service, to puri duniya mein sirf chand mumalik aise the jinme pink bus service चल रही थी या पिंक बस नहीं कहूंगा सिर्फ खवातीन के लिए कोई बसें हैं दुनिया में सिर्फ चंद ममालिक ऐसे थे पूरे यूरोप में खवातीन के लिए कोई बस सर्विस नहीं है पूरे यूनाइटेड स्टेट्स में खवातीन के लिए कोई बस सर्विस नहीं है पूरे गल्फ में खवातीन के लिए मखसूस कोई बस सर्विस नहीं है तो ये क्रेडिट भी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध गवर्नमेंट को है कि उसने अपनी खवातीन को जो है वो उनको एम्पावर करने के लिए ये चीज़ दी दिस वॉज इनिशिएटिव बाय सिंध गवर्नमेंट बट under the leadership of Chairman Bilawal Bhutto Zardari Sahab, President Asif Ali Zardari Sahab, and People's Party leadership, ne jo hai, ye unka vision tha, jisko humne aage chalkar leke gaye. Aajkal, aapko pata hai ki jis tarike se mehngai ka daur hai, inflation hai, is mehngai ke daur aur inflation mein, jis tarah pichle do saal mein, teen saal mein, petrol ki prices badhi, diesel ki prices badhi, तो हमने तो वी हैव इंट्रोड्यूस के 50 रुपए में जो है आप 30 किलोमीटर और 35 किलोमीटर का सफ़र कर रहे हैं वो 50 रुपए में जो है ना ही आप अगर मोटर बाइक में भी जाएंगे
तो गर्मी में आप मोटर बाइक में जहाँ पोल्यूशन को भी फेस करेंगे, बाइक भी चलाएंगे, धूप को भी फेस करेंगे, गर्मी को भी फेस करेंगे, तो 50 रुपए में आप 35 किलोमीटर नहीं चल सकते। वहाँ पे उन हालात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने जो है वो उस 50 रुपए में लोगों को वो 35-40 किलोमीटर का ना सिर्फ सफ़र करवा रही है। लेकिन मैं जो कह रहा था, जिस तरह इन्फ्लेशन आई और रेट्स आए हुए, तो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने जो हमारे जो बस के ऑपरेटर थे उन्होंने कहा कि जी ये तो पॉसिबल नहीं है कि हम 50 रुपए में कंटिन्यू कर सकें। ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने एक समरी भेजी मुझे कि सर हमें फेयर्स बढ़ाने पड़ेंगे। मैंने भी ना चाहते हुए उस समरी पे सिग्नेचर किए कि जी अब पैसे तो बढ़ाने पड़ेंगे, ज़रा पैसेंजर को चलाना है भी और सर्विस भी चलानी है, और वो मैं कैबिनेट में लेके गया। कैबिनेट में जैसे ही गए तो चीफ मिनिस्टर साहब ही सिटिंग है, तो उन्होंने जब वो कैबिनेट का एजेंडा देखा, बोला कि ये क्या, मैं सर क्योंकि जो हमारे ऑपरेटर्स हैं NRTC दे आर सेइंग के 50 रुपये में वी कैन नॉट कंटिन्यू ये बस सर्विस, तो वी हैव टू एनहेंस द फेयर प्राइस। उन्होंने कहा कि आप फेयर प्राइस नहीं बढ़ाओगे, जो भी ऊपर के पैसे होंगे सिंध गवर्नमेंट सब्सिडी देगी, लेकिन लोग उस 50 रुपये में भी करेंगे। तो आई एम रियली थैंकफुल ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब एंड पीपल्स पार्टी डेफिनेटली कि दिस इज़ द विजन कि आप महंगाई में हाउ टू गिव रिलीफ टू द पब्लिक, यही तरीका है लोगों को रिलीफ देने के लिए। इसी पिछले 1.5 साल में सिंध गवर्नमेंट की मदद से वी हैव कंप्लीटेड द ऑरेंज लाइन BRT विच वॉज द 100% प्रोजेक्ट ऑफ सिंध गवर्नमेंट, और ऑरेंज लाइन BRT चल रही है। इसके साथ रेड लाइन BRT जिसपे बहुत बीच में शोर भी हुआ, डेफिनेटली डिले हुई। डिले की वजह भी ये थी कि 2019 में उसका टेंडर हुआ था, फिर 20 में टेंडर अवार्ड हुआ, और फिर डेफिनेटली फिर जो 20 के बाद जिस तरह प्राइस हाइक हुई, तो वहाँ कॉन्ट्रैक्टर्स के इशू थे और वहाँ पे भी इन्फ्लेशन के इशू थे। लेकिन बीच में अनफॉर्चुनेटली केयरटेकर गवर्नमेंट थी, केयरटेकर गवर्नमेंट में काम नहीं हो सका, वो 7-8 महीने जो है वो प्रोजेक्ट स्टॉल रहा। जैसे ही वापस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई, इश्यूज अभी भी मौजूद हैं इन्फ्लेशन के, हमने कहा कुछ भी हो जाए काम शुरू कराओ। अल्हम्दुलिल्लाह आज 5वां दिन है कि काम रेड लाइन BRT का शुरू हो चुका है। यू कैन गो एंड विटनेस कि ये होता है पॉलिटिकल लीडरशिप का विजन, ये होता है पॉलिटिकल लीडरशिप की कमिटमेंट टुवर्ड द प्रोजेक्ट। तो वो प्रोजेक्ट दोबारा काम शुरू हो गया, और कुछ भी हो जाए हमारे चीफ मिनिस्टर साहब जो कि ही इज़ वेरी मच विजिलेंट, और वो बहुत ज़्यादा कंसर्न है, गवर्नमेंट पूरी कंसर्न है, तो कुछ भी हो जाए हम इन प्रोजेक्ट्स को कंटिन्यू करेंगे, और अब इंशाल्लाह ताला हमारी कोशिश होगी कि काम ना रुके। एक और खुशखबरी आज के तवज्जो से मैं डेफिनेटली दूंगा कि येलो लाइन BRT जो कि एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, उसके बगैर किसी हमने जो है ग्राउंड ब्रेकिंग उसका काम भी शुरू कर दिया है। आज उसका भी 5वां दिन है, येलो लाइन BRT उसका काम शुरू हो चुका है, मोबिलाइजेशन हो चुकी है, वहाँ पर काम चल रहा है, एक्सप्रेशन काम चल रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध गवर्नमेंट, उन्होंने यही हमारी कोशिश, यही हमारी प्रायोरिटी रही है कि हर प्रोजेक्ट को बहुत सीरियसनेस के साथ लेना है। कराची समेत सिंध भर में जहाँ जहाँ पर ज़रूरत है ट्रांसपोर्ट की, वहाँ को हम ट्रांसपोर्ट को के इशूज़ को रिजॉल्व कर रहे हैं। पीपल्स बस सर्विस इनिशियली वी हैव स्टार्टेड इन कराची, देन वी वेंट टू लाड़काना, और अब हैदराबाद, मीरपुर खास, सखर में ये चल चुकी है। इंशाल्लाह मजीद डिस्ट्रिक्ट में भी पीपल्स बस सर्विस चलेगी। ये पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट की कमिटमेंट है, ये पीपल्स पार्टी की लीडरशिप की कमिटमेंट है, सिंध गवर्नमेंट की कमिटमेंट है कि हर डिस्ट्रिक्ट में ये बसेस चलेंगी, हर डिस्ट्रिक्ट में लोगों को ये फैसिलिटीज मिलेंगी, क्योंकि दिस इज़ द वे हाउ टू सर्व पीपल, हाउ टू गिव देम द ईज, उनको किस तरीके से आप चीज़ें पहुँचा सकते हैं। मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा बिकॉज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ही हैज़ टू एड्रेस। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। बस मैं एक बात कहूँगा कि इनिशियली, क्योंकि फिर मुझे पता है फिर मीडिया में वो फिर काउंटर चीज़ें शुरू हो जाती हैं, इनिशियली सिर्फ जिस तरह उन्होंने कहा सोएब साहब ने, इसलिए मैं आई वॉन्ट टू रिपीट इट इन उर्दू के दो रूट्स पे ये फेयर कार्ड चलेगा फिलहाल, Route 1 and Route 9 में, और विद इन 90 डेज ये हमारी कमिटमेंट एंड द टारगेट टू द वेंडर्स एंड एवरीवन, विद इन 90 डेज दिस कार्ड विल वर्क इन ऑल द रूट्स। फिर उसमें जितने पिंक बस सर्विस के रूट्स भी होंगे, EV के रूट्स भी होंगे। मज़ीद भी ये मैं आखिरी बात बता दूं कि इन कमिंग डेज हम जो है वो मज़ीद और रूट्स शुरू करने जा रहे हैं,
जिसमें हमारे पीपल्स बस सर्विस के मजीद रूट शुरू हो रहे हैं और ईवी बसेस के मजीद रूट शुरू हो रहे हैं. तो अल्हम्दुलिल्लाह ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट एंड सिंध गवर्नमेंट मुकम्मल तौर पर फोकस्ड हैं, उनको पता है उन्होंने क्या करना है. और ये बात जो मैं कह रहा हूँ कि डे एंड नाइट सिर्फ एक वो फितरन नहीं कह रहा, डे नाइट मीन्स डे नाइट, सुबह और शाम रात तक हम लोग काम कर रहे हैं सिर्फ इसलिए कि लोगों को रिलीफ दे सकें. आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया. पाकिस्तान जिंदाबाद.